ये वन प्लस की तरफ से आने वाला नया वन प्लस 12 और यहाँ पे हमारे पास है इसका कूल ब्लू कलर वेरिएंट। बात करें डिज़ाइन की तो ये आता है ग्लास ऑन ग्लास डिज़ाइन के साथ, इसके एजेस भी मेटल के हैं। यहाँ पे मिल जाता है 50 मेगापिक्सल का कैमरा जहाँ पे आप 4K 60 FPS रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक 6.78 इंचेस का एमोलेड स्क्रीन जहाँ पे मिल जाता है फ्रंट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। यहाँ पे साथ ही साथ आ जाता है बॉक्स के अंदर एक 100 वाट का चार्जर जहाँ पे आपको चार्जर की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पे मिल जाता है एक रेड कलर का वन प्लस केबल जो कि टाइप A टू टाइप C केबल है। इसके बेस वेरिएंट 8GB 128GB की प्राइसिंग आती है 40,000 रुपीज़।